तो स्वागत है आपका इस नए वीडियो के साथ। यूपी ट्रिपल जूनियर असिस्टेंट 2021 जो 2019 में भर्ती आई थी उसका टाइपिंग टेस्ट कंप्लीट हो चुका है और यहाँ पे हम पूरा रिव्यू देखने वाले हैं। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कब होगा इसके बारे में हम आपसे बताएंगे और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन से संबंधित सभी प्रश्नों के आपके जवाब भी यहाँ पे मिलने वाले हैं। तो इस वीडियो में हम जो बातें देखने वाले हैं उन बातों के बारे में हमने बता दिया पहले ही। अब देखते हैं टाइपिंग कंप्लीट हुई तो इसमें क्या क्या फुल रिव्यू रहने वाला है। तो 274 आज की डेट में मतलब कि 29 जुलाई को टाइपिंग देने के लिए स्टूडेंट्स को बुलाया गया था। इसमें भी एब्सेंटेज का आंकड़ा थोड़ा बहुत ही कम रहा है, मगर एब्सेंट इसमें भी रहे हैं। अब डीवी की अगर बात करें, मैं एग्जैक्ट आंकड़ा नहीं बता रहा हूँ कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम की वजह से, और ये मैंने गलती कर दी कि आप लोगों को पहले ही बता दिया था। तो कुछ लोग इसमें ऐसे थे, आप लोगों में से नहीं मगर नए लोग कुछ लोग आए जिन्होंने मेरे बताए हुए रिव्यू को, जो मैं डेली रिव्यू लेकर आता था, कितने स्टूडेंट पास हुए कितने फेल हुए, उससे संबंधित कुछ लोगों ने ऐसा काम किया है। तो बहुत गलत काम उन्होंने कर दिया है। अब मैं कह नहीं सकता, मगर मैंने आपको इन्फॉर्मेशन देने के लिए ये सब किया था, मगर हालांकि कोई नुकसान नहीं हुआ मेरा, मगर जो है वार्निंग मिल गई, इतना ही काफ़ी होता है कुछ चीज़ों के लिए। मगर मैं कहना चाहूँगा आप लोगों से कि ये जो गंदे विचार वाले लोग हैं, जो नकारात्मक सोचते हैं, ये लोग हमेशा नकारात्मक ही रहेंगे, क्योंकि ये लोग किसी का फ़ायदा नहीं देखने वाले हैं। ठीक है, तो इनके चक्कर में आप ना पड़िए। आप केवल अपना देखिए किस हिसाब से आप तैयारी कर रहे हैं और कैसे आपको नौकरी मिलने वाली है। इन सब बातों को आपको ध्यान में रखना। और मैं जूनियर असिस्टेंट 2021 में जो भर्तियाँ आने वाली हैं 2000 समथिंग, उसके बारे में मैं तैयारी कराऊँगा। मैं पूरा सिलेबस पढ़ाऊँगा नहीं, पढ़ाने के लिए मैं बुक बता दूंगा कि कौन कौन सी बुक आपको पढ़नी है, और हर टॉपिक के गाइडेंस आपको प्रोवाइड किए जाएंगे। पढ़ाने में क्या होता है, आप पढ़ लेंगे कोई दिक्कत नहीं, मगर मेरा मानना ये है कि आप किताबों से पढ़ें और पूरी गाइडेंस हमसे लें। गाइडेंस से क्या होगा, आपकी एक मजबूत पकड़ वहाँ पे बनने वाली है। कुछ फैक्ट होते हैं जो बहुत से बुक में कुछ और होते हैं, बहुत से बुक में कुछ और होते हैं, तो उनमें भी जो डाउट रहते हैं आपके, आप हमें पूछ सकते हैं और मैं उसका एग्जैक्ट सही उत्तर आपको ज़रूर दूंगा। और डीवी के बारे में अगर बात करें तो डीवी कब होने वाला है, फुल रिव्यू की अगर बात करें तो यहाँ पे फुल रिव्यू में लगभग मैं बता रहा हूँ कितने स्टूडेंट यहाँ पे फाइनली यहाँ पे आने वाले हैं। 7500 के आसपास यहाँ पे कैंडिडेट डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए एलिजिबल होंगे। कुछ इधर उधर आंकड़ा हो सकता है, 100% इतना आंकड़ा नहीं है। मैं फिर कहता हूँ 100% श्योर 7500 आंकड़ा नहीं है, इससे कम ज़्यादा हो सकता है। अब डीवी के बारे में अगर बात करें, डीवी कब होगा, तो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होने की संभावना जो है सितंबर 15 सितंबर के बाद ही होने के चांसेस बन रहे हैं। और मैं आपको बता दूं, यहाँ पे जो भी रिज़ल्ट डिक्लेयर किया जाएगा, ये 15 जुलाई तक रिज़ल्ट इसका डिक्लेयर किया जाएगा। और जब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा 5 से 6 दिन तो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होना ही है शर्तिया, क्योंकि 7000 स्टूडेंट को डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बुलाना, उसमें भी एक बड़ा चैलेंज है। अगर 1000 भी डेली होते तब भी 7 दिन तो लग ही जाएंगे। ठीक है, तो इतना टाइम लगने वाला है। तो जो रिज़ल्ट इन्होंने कहा था कि जुलाई लास्ट तक आ जाएगा, तो ये 100% गलत है। सितंबर लास्ट तक बताया था उन्होंने आ जाएगा, मगर ये 100% गलत है। सितंबर लास्ट तक नहीं आएगा, अक्टूबर माह में 15 अक्टूबर या उससे बाद भी जा सकता है रिज़ल्ट। सितंबर में क्यों नहीं आएगा मैंने बता दिया पहले ही, क्योंकि अभी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए जब रिज़ल्ट आएगा उसके बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए एक फॉर्म डाउनलोड करने को विकल्प आएगा आयोग की वेबसाइट से, जिसमें 4-5 फॉर्म होंगे, उनको फिल करना होगा। और जब आता है उसके 10 से 15 दिन बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बुलाया जाता है। तो अप्रॉक्सीमेट आप समझ सकते हैं कि 15 सितंबर के आसपास आपका डीवी हो सकता है। और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बहुत से क्वेरीज आपके हैं कि कौन से प्रमाण पत्र मान्य हैं, कौन से नहीं हैं,
कुछ लोग इनकम सर्टिफिकेट के बारे में भी पूछ रहे हैं, तो मैं बता दूं इनकम सर्टिफिकेट की अगर बात करें तो कोई एलिजिबिलिटी नहीं है, इनकम सर्टिफिकेट का कोई वहाँ पे रोल नहीं देखने को मिलेगा। हालांकि ओबीसी वालों के लिए कुछ जो होती है कैटेगरी, उसमें जो होते हैं ओबीसी क्रीमी लेयर और नॉन क्रीमी लेयर, उसके लिए थोड़ा दिक्कत हो सकती है। मगर मैं कहना चाहूँगा कि अगर आपके पास है नहीं आय प्रमाण पत्र तो आप बनवा लीजिए, और वैसे अगर नहीं लगाते तो कोई दिक्कत होने वाली नहीं है, ठीक है। और कोई भी क्वेरी आपकी रहती है इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में आप कमेंट कर दीजिए, और मैं इसके बारे में आपको अगले वीडियो में बता दूंगा जो भी आपकी क्वेरी है, क्योंकि अभी जो क्वेश्चन मुझसे पूछेंगे उसको मैं अगले वीडियो में सम्मिलित कर लूँगा, जिससे किसी का क्वेश्चन छूट ना सके, ठीक है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।